देखने वालों की क्या हम किसी स्कूटी को एक कैची से खोल सकते हैं, क्योंकि तुमने ये वीडियो तो देखी होगी। तो गाइस यहाँ पर मिल चुकी है भाई मुझे एक बाइक। तो चलो सबसे पहले इस वाले गैजेट को इसी पे टेस्ट करते हैं। और गाइस ये कैची तो भाई बाइक के अंदर बड़ी प्यार से चली गई थी, लेकिन जाने के बाद भाई ये कैची तो घूम ही नहीं रही थी। जिसके बाद मैं एक और बाइक के पास आ जाता हूँ और यहाँ पर भी अपना गैजेट टेस्ट करने लग जाता हूँ। और थोड़ी देर तक इस कैची को इधर उधर हिलाने के बाद ये कैची तो यहाँ पर भी काम नहीं करी। फिर मैं एक एक करके काफी सारी गाड़ियों पर यही चीज टेस्ट करने लग जाता हूँ, और ये चीज करते हुए मैं एक चोर से कम नहीं लग रहा था। तो इसका मतलब गाइस जितनी भी वीडियो हमने देखी आपने नहीं देखी, वो सारी की सारी वीडियो गाइस फेक थी।